दोस्तों ये देखो मेरा संतरा बिल्ला कैसे सो रहा है। कमेंट करके बताना आप मुझे, आपके पास भी है क्या संतरा बिल्ला? ऐसा ही है क्या, वो भी खतरनाक सा? अब बताओ, दोनों पिल्लो ले लिए इसने, अब मैं कहाँ सोऊं बताओ यार। पूरे बेड के बीच में सो रखा है, ये देखो देखो, फिर से सो गया इग्नोर करके। और इसके बेचारा वो बॉब ज़मीन पे सो रखा, गरीब सा बेचारा। और इन्हें देखना महाराज को, ये देखो।